अब यहाँ पर हर किसी को एक प्रॉब्लम जा रही है कि भैया ये जो हमारा मोबाइल है इसमें एक बीप करके साउंड बजता है जो बहुत ज्यादा इरिटेट करता है और आपको यानी डिस्टर्ब करता है अगर आप वीडियो देखते रहो या कुछ भी काम करते रहो, लेकिन आपका 5 से 6 सेकंड के लिए वो काम रुक जाता है ये बीप साउंड। तो इसको ऑफ कैसे करना है सबसे मेन चीज है। अब यहाँ पर दो किस्म के मोबाइल है हर किसी के पास, एक तो है कीपैड वाला, एक तो है स्मार्टफोन। अब स्मार्टफोन से कैसे बंद करें और अपना कीपैड वाला जो मोबाइल है इससे कैसे बंद करें। अब मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं ये फॉल्ट किसका है। सबसे पहले मैं इसका फॉल्ट बताता हूं किसका फॉल्ट है। तो ये जो फॉल्ट है ये सिम का प्रॉब्लम है, ये आपके मोबाइल का नहीं है, ठीक है, ना कीपैड वाले मोबाइल का ना स्मार्टफोन वाले मोबाइल का। ये जो सिम का प्रॉब्लम है, ये जो बीप साउंड होता है इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं फ्लैश मैसेज। अब ये जो फ्लैश मैसेज है ये कंपनी बार बार करते रहती है आपको अलर्ट करने के लिए, भैया ये ऑफर चल रहा है, वो ऑफर चल रहा है, ये सब बताती है। तो आपको नहीं चाहिए तो आप खुद से ही डीएक्टिवेट कर सकते हो। अब सबसे पहली चीज आती है कि भाई इसको स्मार्टफोन से कैसे बंद करें। अब मैं आपको बता दूं यहां पर ये जो सिम है प्रीवियस यानी 1-2 साल पहले जब ये वीआई नहीं निकलने का था तब की बात कर रहा हूं, तो तब वोडाफोन और आइडिया में ये जो प्रॉब्लम होती रहती थी। तो इसको ऑफ करने के लिए आपको एक सेटिंग करना पड़ता था। अब वोडाफोन आइडिया मर्ज हो चुका है, अब बहुत से लोगों के पास पुराने वाले सिम है वोडाफोन आइडिया के, तो उनको भी कैसे बंद करना है तो मैं आपको बताता हूं। सिंपली ये वीडियो को लास्ट तक देखो। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, जिसका स्मार्टफोन है तो ये वाला वीडियो देखो, कौन से भी कंपनी का सिम है ये वाला वीडियो देखोगे तो आपको समझ में आएगा कि स्मार्टफोन से कैसे बंद करते हैं। मैं यहाँ पर ये वीडियो में स्पेशली कीपैड वाले मोबाइल का ये जो बीप साउंड है ना वो बंद करना सिखा रहा हूं। और रही बात ये वाली वीडियो की, तो ये वाली वीडियो को इतने सारे लोगों का प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है और ये रैंक कर चुके हैं। मेरे वीडियो कुछ ही महीने पहले डाला हूं, रैंक कर चुके हैं। आप सर्च करोगे सबसे टॉप में यही वीडियो आएंगी। तो यहाँ पर करना क्या होता है, आपको कीपैड वाले मोबाइल से बंद करना है। तो आपको करना क्या होता है, हर किसी के कीपैड वाले मोबाइल में एक एप्लीकेशन का फोल्डर दिया रहता है, उस पर क्लिक करना है और यहां पर देखो किसी की इसमें सिम का आइकॉन दिखेगा और किसी की इसमें जो सिम का नाम है उसके साथ ये आइकॉन दिखेगा, उस पर क्लिक करना है। अब क्लिक करने के बाद यहां पर थोड़ा सा नीचे में आओगे ना, नीचे टप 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 करके, तो यहां पर आइडिया फ्लैश करके आएगा एक ऑप्शन और एक फ्लैश करके आएगा। दोनों में से कोई भी आ सकता है, कोई भी कीपैड मोबाइल में। तो दोनों में से कोई भी ऑप्शन आप किसमें क्या बता रहा है मेरे को बता देना। अब इस पे क्लिक करना है। अब क्लिक करने के बाद यहां पर डीएक्टिवेट का ऑप्शन है, इस पे क्लिक करना। अब क्लिक करने के बाद यहां पर कुछ ऐसा मैसेज शो होगा या तो नहीं होगा, तो सिंपली क्या करना है, आपको फिर से जागना है और 3 मिनट बाद चेकआउट करना है कि भैया ये एक्टिवेट है कि डीएक्टिवेट है। तो आपने डीएक्टिवेट कर दियो, ये बीप का साउंड नहीं बजने वाला, 100% गारंटी देता। लेकिन यहां पर सैमसंग गुरु का जो कीपैड वाला मोबाइल है उसमें ये जो एक्टिवेट है ना ये ऑप्शन ही नहीं आ रहा, कुछ इस टाइप से आ रहा है जिसे आप फ्लैश में क्लिक करते हैं। तो आपको क्या करना है, सबसे ऊपर में जाना है, प्रीमियर सर्विस का ऑप्शन दिया, उस पर क्लिक करना है, इसको एनेबल कर देना। फिर उसके बाद फिर से फ्लैश में आना है, फ्लैश में आने के बाद सिंपली इसको डीएक्टिवेट करना है, तो ये आपका हो जाएगा। तो ऐसी वीडियो के लिए सिंपली लाइक करना और सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि मैं ऐसी वीडियो लाते रहता हूं।